आज जिस कोड्यूस मेरे एक्सट्रीम राइट पे जो नौजवान बैठे हैं उनका नाम है सलमान हुसैन ही सलमान प्रोड्यूसर हैं इस प्ले के जो हम अनाउंस करने लगे हैं सलमान आल्सो द सीईओ फॉर आई टेक्नोलॉजी हमारे सेकंड प्रोड्यूसर फ्रंट रो में बैठे हुए रिजवान हुसैन सलाम तक के सीईओ हैं एंड सो so, इंट्रोडक्शन uh, uh, की, uh, की हम लोग uh, दो ढाई साल पहले uh, जब हम थिएटर कर रहे थे दो ढाई साल पहले हम जब स्टेज कर रहे थे एंड uh, सेट बन चुका था एक हफ्ते में हमने uh, लॉन्च करना था और दैट uh, इज़ uh, वो वक्त है जब पेंडेमिक हिट किया तो दो ढाई साल के बाद वी आर कमिंग बैक और आई थिंक ये इंट्रोडक्शन के बाद ये स्टार्ट मेरा करना नहीं बनता ये स्टार्ट करना बनता है ही ही हैज बिन आई बिलीव एब्सोल्युटली द बिगेस्ट सपोर्ट टू थिएटर इन पाकिस्तान और मैं दो ढाई साल में पूछता हूँ शाशा प्ले शाशा प्ले क्या करेगा प्ले कोई आएगा ही नहीं दो, uh, तो और और जिस तरह की हम ये प्रोडक्शन बना रहे थे और पच्चीस परसेंट और फिफ्टी परसेंट पे इट इन मेकिंग सेंस आई विल नाउ आस्क आर टू स्टार्ट द प्रेस कॉन्फ्रेंस द प्रेसिडेंट ऑफ आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान जिनकी प्रेजेंटेशन है ये प्रो, ये प्रोजेक्ट साढ़े चौदह अगस्त मोहम्मद एह थैंक यू दावर असल में आपको पता है कि ये कोविड के जो तकरीबन दो साल से ज़्यादा हो गए उसकी वजह से जहाँ और बहुत फिल्म बंद हो गई टोटल इस तरह से थिएटर ने बहुत सफ़र किया थिएटर डायरेक्टर प्रोड्यूसर एक्टर्स और लोगों को भी कोई थिएटर देखने को नहीं मिला तो उसके बाद ज़ाहिर है कि किसी छोटी मोटी नॉर्मल प्रोडक्ट के साथ वापस आना और फिर थिएटर के जो जो लोग देखना चाहते हैं उनको अट्रैक्ट करना तो यही हमारा प्लान था कि जो हमारे मुल्क की सबसे बड़ी ब्रांड है सबसे बड़ी प्रोडक्ट है उसके साथ जो है पोस्ट कोविड हम जो है ये आ, करें बीच में प्लान बनते रहे, लेकिन अब सूरत अलहमदिल्ला बहुत बेहतर है और अमर मकसूद साहब का ये जो सीक्वल है आ, पौने चौदह अगस्त सुपर हिट पूरे पाकिस्तान में लाखों लोगों ने देखा और तीन बार स्टेज हुआ उसके बाद सवा चौदह हुआ उस सिलसिले की ये आखिरी ड्रामा है साढ़े चौदह जिसको पाँच सात साल पहले से ये अनाउंस हो गया था कि ये आखिरी प्ले होगा और ये तकसीम की सूरत हाल पे है वो फिर अंबर भाई आपको बताएंगे क्या है तो हम बहुत एक्साइटेड हैं और इसके लिए और ये ईद के फौरन बाद ये शुरू हो जाएगा जो दो महीने तक कराची में चलेगा इन फिर ये इस्लाम और लाहौर भी जाएगा तो उस सिलसिले की आज पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है और आर्ट्स काउंसिल भी इसमें पार्टनर है और आर्ट्स काउंसिल चूंकि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है तो ये मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि एक तो अरवर मकसूद साहब की भी ये शर्त होती है कि आर्ट्स काउंसिल अगर इसमें आएगा तो ये मैं प्ले करूँगा और दूसरी बात ये होती है कि हमारे काविड में भी बेशुमार आर्टिस्ट जो हैं वो खासी फाइनेंशियल जो उनकी सिचुएशन है इतनी अच्छी नहीं है मकदूर भर पिछले दो साल में आर्ट्स काउंसिल ने उनको सपोर्ट किया है तो जो आर्ट्स काउंसिल की इनकम होगी वो सौ फीसद आर्टिस्ट एंडावमेंट फंड में जाएगी इसलिए आर्ट्स काउंसिल इस थिएटर का हिस्सा बना है कि अपने आर्टिस्टों की फिलाह व बहबूद के लिए तो ये ये हम नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन ही रहेंगे लेकिन इसकी दायरे इनकम होगी क्योंकि अनवर भाई का जो भी ड्रामा होता है वो सुपर हिट होता है और ये तो इनका सबसे बड़ा प्लेयर है और तो हमें बड़ी उम्मीद है और इन ये बहुत सक्सेसफुल भी होगा टीम भी कोई है बहुत स्ट्रांग है और मुझे तो यही कहना है कि मुझे तो मुकम्मल यकीन है और सलमान मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ ये भी मेरी तरह से अनवर भाई के बड़े एडमायर हैं इनके काम के इनकी शख्सियत के इनके थिएटर के तो ये अभी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस को भी स्पॉन्सर किया आ, आई टेक्नोलॉजी ने भी सलाम द काफुल ने भी और ये आ, बड़ा इनका काम है अपना कॉपरेट में बट ये चूंकि तहजीब याफ्ता लोग हैं पढ़े लिखे तो ये लौटाना चाहते हैं अपनी सोसाइटी को आर्ट और कल्चर में इन्वेस्ट करके तो इसलिए इन्होंने दे जॉइन हैंड्स विद कापी एंड आर्ट्स काउंसिल तो इनका भी बहुत शुक्रिया क्योंकि आम तौर पे जो सेठ ऑर्गेनाइजेशन या ये हैं वो इसमें इन्वेस्ट बहुत कम करते हैं तो मैं तो सलमान तुम कुछ कह लो और फिर अमर भाई खुद ही इसको क्लोज कर लेंगे जी जी बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब अनबर साहब बहुत बहुत शुक्रिया दावत आर्ट एंड कल्चर में अगर हम किसी किस्म की भी कंट्रीब्यूशन कर पाएँ तो हमारे लिए मुकाबले फ़खर होती है और जैसे सर ने आपने बताया कि अनवर साहब खुद हैं वो एक पाकिस्तान के माशा लिविंग लेजेंड हैं और जिस सीरीज़ जो पौने चौदह अगर सवा चौदह नौ साढ़े चौदह इस सिलसिले की आखिरी कड़ी है तो इस हवाले से हम तो इसका हिस्सा बनने में अपने लिए फख्र महसूस करते हैं अनवर साहब है के साथ एक स्टेज शेयर करने में भी फ़ख्र महसूस करते हैं इनका शुक्रिया कि इन्होंने इसके लिए हामी भरी सबसे हम, सबसे अहम बात यह है और इन इसमें भी हमने अपना हिस्सा डाला है और आगे भी हम कोशिश करेंगे कि आर्ट एंड कल्चर की प्रमोशन के लिए जो हमसे हो सका हम उसमें जरूर डालेंगे आप थैंक यू शुक्रिया आप सबका शुक्रिया तशरीफ लाए सलमान हमारे यहाँ हिस्सा कुर्बानी में डाला जाता है तो ये कुर्बानी नहीं है ये खेल है और आपकी हिमात आपको मोहब्बत है और आपका सारा खानदानी अदब से और आर्ट के फन में बहुत कुछ जानते हैं आप लोग हालात ऐसे हैं कि शाह साहब और दावर से मैं कह रहा हूँ कि जब स्पॉन्सर आपने पकड़ लिए हैं तो प्ले करने क्या ज़रूरत है क्योंकि पाकिस्तान में तो यही होता है 1911 हमने 1911 में किया था अच्छा दो हज़ार ग्यारह में किया हमने पौने चौदह अगस्त किसी ने मुझसे कहा कि पौने चौदह अगस्त क्या मतलब है चौदह अगस्त लिख दूंगी मैंने कहा मैं उसी का इंतज़ार कर रहा हूँ जिस दिन चौदह अगस्त आ गई मैं चौदह अगस्त के नाम से पे कर दूंगा क्योंकि साहब ने तो चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैतालीस को एक लज़म भी लिख दी थी चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैतालीस ये दादाग ये शब्द उजी सहर, शहर वो इंतज़ार था जिसका ये वो शहर तो नहीं तो वो शहर तो आई नहीं फिर मैंने तीन साल बाद सवा चौदह अगस्त लिखा अब सब समझ रहे कि के के समझ थे कि अब मैं चौदह अगस्त लिखूंगा इमरान के आने के बाद लोग कह रहे थे अब चौदह अगस्त अनवर लिखेगा अब मैं सितंबर में चला गया अगस्त को ही भूल गया हूँ मैं बात यह है कि ये प्ले लिखा है मैंने और इस दफ़ा इस प्ले की जो बात है कि किसी आदमी ने मुकदमा दायर किया है कायद और गांधी पर कि हिंदुस्तान जैसी बड़ी रियासत सल्तनत का जवाल जो है वो रिस्पॉन्सबल फॉस तीन मुल्क बन गए बांग्लादेश पाकिस्तान भारत ये एक अगर रियासत रहती तो ये कितना बड़ा मुल्क होता ज़माने तो कौन ज़िम्मेदार है इसका कायद या गांधी तो जज जो है वो कहते हैं लोगों से आप चार जगह जा सकते हैं और जाके वहाँ के लोगों से मालूम करें खुद कि कौन ज़िम्मेदार है आप हैं या गांधी हैं तो कायद कहते हैं कि कहते हैं कौन सी जगह जा सकते हैं हम लोग तो उनका पहले कश्मीर जाएं फिर लाहौर जाएं फिर दिल्ली फिर लंदन तो ये प्ले जो है ये चार हिस्सों में है पहले गांधी और जिना कश्मीर जाएंगे फिर लाहौर आएंगे लाहौर में वो मिलेंगे मीनारे पाकिस्तान पे कश्मीर में एक सेबों का पार्क है वहाँ जाएंगे दिल्ली में एक ढाबे पे बैठ के मिलेंगे और लंदन में ट्रिफाल स्क्वायर पे मिलेंगे यही कहानी है कि मुकदमे का फैसला है वो बाद में होगा कि कौन जिम्मेदार था कायद सही थे या गांधी सही थे गांधी भी बड़े लीडर थे कायद भी बहुत बड़े लीडर थे लिखने में मुझे मुश्किल आ रही कि मैं पाकिस्तानी हूँ तो लोग समझ रहे होंगे कि तबाही मच जाएगी हिंदुस्तान वालों की मगर देखे मैंने लिखा क्या है और इन श्ला ईद के बाद आप इसी जगह आर्ट काउंसिल में ये खेल देख सकेंगे दावर डायरेक्टर हैं बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं और एक खराबी है लिखे हुए को तब्दील कर देते हैं मैंने अब तक इनके लिए नौ खेल लिखे हैं जिसमें पाँच मेरे थे <laughs> <laughs> और ये मेरी शर्त है साहब से भी और दावर से भी कि मेरा कोई फकर या जुमला तब्दील नहीं होगा तो ये मैं आपको इतना करता रहूँगा हर शो देख के, के इसमें कितने जुमले मेरे थे कौन से नहीं थे मगर मेरा दिल कह रहा है कि ये आप लोगों को अच्छा लगेगा इन शाह और ये आपने ख़राबी नहीं बताई ये आपने न्यूक्लियर मिसाइल मारा बाय द वे एंड मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि आ, ऐसा कुछ नहीं है जो इन्होंने अभी कहा नौ के नौ ही इनके थे पौने चौदह अगस्त आंगन बेड़ा सवा चौदह अगस्त हाफ प्लेट क्यों निकाला सियाचिन धरना नाच ना जाने तो जब एक कहानी कागज़ पर लिखी जाती है और उसके बाद जब स्टेज पर जाती है तो ड्राइंग जो पेंसिल से बनाई होती है वो राइटर की होती है मगर पेंटिंग वो डायरेक्टर की होती और उसमें कुछ एलिमेंट्स ऐड होते हैं। मगर उसका ये मतलब नहीं कि कहानी बदलती है तो सर थोड़ा हौला हाथ रखो की होगी उसमें ये होता है कि प्ले है उर्दू में तो डायरेक्टर की उर्दू भी अच्छी होना चाहिए अच्छा <laughs> अगर प्ले अंग्रेज़ी में होता तो पूरा हाथ था डायरेक्टर को क्योंकि अंग्रेज़ी बहुत अच्छी हुई मगर बदकस्मत के खेल उर्दू में है और मगर दिमाग इतना अच्छा है शादी का दावर का कि एक तो बहुत मेहनत करवाते हैं अदाकारों के साथ और कंस्ट्रक्शन जो है पूरे प्ले का ये बहुत अच्छा करता है और जहीन है इसी वजह से मैं फिर तैयार हो गया उनके लिए लिखने को और सलमान और शाह साहब यहाँ मौजूद हैं और देखिए अब आप लोगों पर है कि आपको कैसा लगता है मेरी तरफ से और दावर की तरफ से तो मैं समझ रहा हूँ कि हमने मेहनत की है और इन शसंद थैंक यू अभी आप लोगों को यहाँ से सवाल मत करें क्योंकि यहाँ से आपको बिलावल के पास जाना है <laughs> अच्छा आपका बिलावल से जो सवाल करेंगे वो मुझसे पन्द्रे हैं <laughs> हाँ चलो बोलो

क्योंकि जो नए अदाकार आए थे तो ऑडियंस के लिए जगह नहीं थी हॉल में तो अगर ऑडियंस तो हम बढ़ाएंगे कैसे वो नए अदाकार जो हमने लिए थे वो आज टेलीविजन स्क्रीन पर बड़े बड़े इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े अदाकार हो गए तो लड़कियाँ भी और वो लड़के और इस पर कमाल है इस डायरेक्टर का क्योंकि ऑडिशन करते हैं ज़्यादातर लड़कियों के ऑडिशन करते <laughs> दफ़ा लड़कियों के, नहीं के इस में। हो क्योंकि अगर इसका बस चलता है तो काय अजम के भी कोई लड़की ही सिलेक्ट करता है तो मगर ये कि मजबूरी है मेरी इसमें कम है लड़कियाँ और मगर ये कि चांस देना चाहिए इतना टैलेंट है इस मुल्क में आपको यकीन नहीं आएगा इतने यंग लड़के लड़कियाँ इस्लामाबाद में लाहौर में कराची में है जिनको ढूंढना जो है वो दावर का काम है और ये ढूंढ लेता है उनको आज मैं बता रहा हूँ आपको कि जो बच्चे हम प्लेस पे काम करके गए हैं उनके पास वक्त नहीं है वो मुझसे माफ़ी मांगी इन्होंने कि एम हम तो तैयार हैं इस प्ले के लिए मगर डेट्स ऐसी हैं दिसंबर तक हम भेज नहीं सकते वो सारे यंग जिन्होंने पहली मरतबा काम किया था इस दफ़ा भी हमारी कोशिश है कि हम यंग टैलेंट को ले कर अगर आप जो कह रहे हैं अगर मैं बड़ों को लेकर आऊँगा तो एक तो उनके पास वक्त नहीं है वो आएंगे भी नहीं पहले दिन आ गए दूसरे दिन आ गए तीसरे दिन कहेंगे कि नानी का इंतकाल हो गया है तो मजबूरी हम कुछ नहीं कर सकते इसका तो लिहाजा उन बच्चों को लें जो हमारे साथ आखिर तक रहे क्योंकि ये कराची लाहौर इस्लामाबाद ये आठ महीने का प्रोग्राम है उस प्ले का तो आठ महीने बड़े अदाकारों को निकालना उनकी अपनी ज़िंदगी से बहुत मुश्किल है और एक एक नौ नौ ड्रामों में काम और हमारे यहाँ दाढ़िया किसी की नहीं है वहाँ दाढ़ी जरूरी है टीवी काम करने के लिए हर एक्टर ने दाढ़ी रखी हुई है हर एक्टर की दाढ़ी है तो वो यहाँ मुड़माएंगे नहीं मेरे में आके। अच्छा, लड़कियों लड़कियों का भी है। <laughs> <laughs> साथ ये हाल है कि आप कि जो तेल की बढ़ती हुई कीमतें हैं इस पर कब आपका कटरा मार है लोग तो परेशान आपकी तरफ देख रहे हैं कि आप इसका आप वजह से बता देंगे साई आखरी तो मैं क्या बात करूं उम्मीदें जो हैं यंग लोगों से ही हैं और एक बयासी बरस के आदमी से पूछ रहे हैं आप ये सवाल तो बस आपकी दुआ चाहिए और कुछ नहीं चाहिए बाकी सब ठीक हो जाएगा आ, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और सादा सा आपके लिए खाना हाजिर है और इंशाल्लाह फिर मिलते हैं थैंक यू शुक्रिया जी